नमस्कार दोस्तों। आज हम बताने जा रहे हैं बदलते हुए मौसम में जिन लोगों को खांसी जुकाम बना रहता है, खांसी लंबे समय तक बनी रहती है, खांसते खांसते उनको सीने में दर्द होता है, रिब्स में पेन होता है, पेट में दर्द होता है। कभी कभी ऐसा भी देखने को मिलता है कि खांसते खांसते उनको यूरिन पास हो जाती है। ये मेल और फीमेल दोनों में कॉमन होता है, मगर फीमेल्स में ज़्यादा होता है। इसमें हमारी होम्योपैथी में कुछ कॉमन सी दवाइयाँ हैं जिनको लेने से जो यूरिन पास हो जाती है और चेस्ट में पेन बना रहता है और कफ लॉन्ग समय तक बना रहता है, उसमें आराम आता है। ये चीज़ें जड़ से ख़त्म हो जाती हैं। ऐसे केसेस में हमारी होम्योपैथी में 4 दवाइयाँ मैं बताने जा रहा हूँ जो किसी होम्योपैथ की देखरेख में लेना चाहिए। ये दवाइयाँ हैं ब्रोनिया, पल्सेटिला, कॉस्टिकम और कोनियम। ये हमारी इनवॉलेंट्री यूरिनेशन ड्यूरिंग कफ के दौरान जिनको यूरिन पास हो जाता है या लंबे समय से कफ बना हुआ है, कफ सिरप लेने के बाद भी खांसी नहीं जा रही है, तो ऐसे केसेस में हमारी होम्योपैथी की ये 4 दवाइयाँ बहुत कारगर हैं। इनको लेने से ये समस्या से समाधान मिल जाता है।